दोस्तों, एक सफेद तोता नदी के किनारे एक घोंसला बनाकर अंडे देता है, लेकिन कुछ मगरमच्छ उसे देख लेते हैं। एक शैतान मगरमच्छ आकर सारे अंडे खा जाता है, लेकिन एक अंडा नदी में बहते बहते दूर चला जाता है। अचानक एक लाल हरा तोता उस अंडे को पाता है और उसे अपने घर ले आता है। वह अंडे की बहुत अच्छे से देखभाल करता है। कुछ दिनों बाद उस अंडे से एक बच्चा बाहर निकलता है। लाल हरे तोते ने उस बच्चे को अपनी गोद में ले लिया। फिर बच्चा और लाल हरा तोता आपस में बहन की तरह खेलने लगते हैं। इसके बाद लाल हरा तोता और बच्चा मिलकर नदी किनारे अपनी असली माँ को ढूंढ निकालते हैं। फिर भी कोई लाइक और सब्सक्राइब नहीं करता।